Do you ever get goosebumps while listening to a good music? Similarly, what happened in the Kurukshetra? पांडवों का शंखनाद बस बढ़ता ही जा रहा था, जिसकी वजह से पृथ्वी और आकाश जैसे पॉजिटिवली वाइब्रेट ही कर रहे थे। और अपने अपोजिट पार्टी की ये मोटिवेशन देख के धृतराष्ट्र के पुत्र मतलब कौरव की सेना दे वर टॉर्न अपार्ट एंड दिस सेम इज एक्सप्लेन्ड इन द श्लोक 19. The श्लोक says सघोषो धृतराष्ट्राणाम पृतयानि व्यदारयत् नभश्च पृथ्वीं चैव तुमुलोः अभ्यनुनादयन्.